ओके सो हेलो एवरीवन, मैं नाम आशीष गोपाल। तो आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस कॉलर माइक को। और ये मेरे को पड़ा है 215 रुपये। तो अगर आपको इसे परचेस करना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मैं जल्दी से इसे ओपन कर देता हूँ। ओके, इसको देखते हैं थोड़ा ओपन करके कि इसका क्वालिटी कैसा है। ओके सो कुछ इस तरीके से है। ओके सो ये मेरे को माइक काफ़ी अच्छा लगा। क्यों अच्छा लगा? इसका जो पहला है, इसमें आपको नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए ऊपर में फोम मिला है जो कि काफ़ी अच्छा है, जिससे आपका जो क्वालिटी है वो तो अभी मैं टेस्ट करके ही बताऊंगा। और बाकी जो इसका मेरे को अच्छा लगा वो है इसका क्लिप। ये क्लिप काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और काफ़ी मतलब मेटल से बना हुआ है, यानी मेरे को ये ऐसा ही होगा लगा था, लेकिन ये लिटरली अच्छा लगा। तो अगर आप कोई सा भी माइक लेने का सोच रहे हो तो आप इसे ले सकते हैं। जल्दी से इसका वॉइस क्वालिटी टेस्ट करते हैं ये कैसा है। तो चलिए, जो ऑडियो आ रहा है वो डायरेक्ट माइक से आ रहा है। तो आप बताइए माइक का क्वालिटी कैसा है। तो 2 मिनट में आपको कंफर्म कर दे रहा हूँ, अब आपको पता चल जाएगा। ओके सो अब ये डायरेक्ट आ रहा है इससे, तो इससे पता चलता है कि हाँ माइक अच्छा है। और बाकी मैंने इसका जो आवाज़ टेस्ट भी किया उसमें भी मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आपको इसे परचेस करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो बस यार वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आई एम आशीष गोपाल एंड आई एम साइनिंग ऑफ।